अब इस डायग्राम को से देख लीजिए, एओर्टिक कंपोनेंट इस एओर्टिक वेल्व की वजह से ना, तो देखिए अगर ये अगर एओर्टिक वेल्व स्टीनोसिस हो, गौर से देखिए, अगर एओर्टिक वेल्व स्टीनोसिस हो तो क्या यहाँ से वेंट्रिकल से ब्लड आपका एओर्टा में प्रॉपर जा पाएगा? कम जाएगा ना। और जब वहाँ ब्लड कम जाएगा तो वहाँ का प्रेशर क्या होगा? कम होगा। आप जानते हैं जो एओर्टा का प्रेशर वो मिनिमम 80 और मैक्सिमम कहाँ तक जाते हैं? 120 तक। भाई 120 तक तो तभी जाएगा जब यहाँ से ब्लड यहाँ से निकल के वहाँ जाएगा, तभी 80 से 120 पे जाएगा ना। और अगर यहाँ पे स्टीनोसिस हो या यहाँ पे हुक्म हो, देखिए पहले डायमीटर यहाँ से यहाँ तक था, और अगर यहाँ की माइकार्डियम की हाइपरट्रॉफी होगी, बताएं डायमीटर यहाँ से कम हो गया, यहाँ तक रह गया ना। दोनों कंडीशन में ब्लड यहाँ से कंप्लीटली आपके एओर्टा में जा पाएगा? कम जाएगा ना। और जब आपके वेंट्रिकल से ब्लड एओर्टा में कम जाएगा तो एओर्टा का प्रेशर क्या होगा? डिक्रीज करेगा एट द टाइम ऑफ सिस्टली। नॉर्मली तो एट द टाइम ऑफ सिस्टली प्रेशर कितना होना चाहिए? 120 तक जाना चाहिए। इसका मतलब एओर्टिक स्टीनोसिस में और हुक्म में सिस्टोलिक प्रेशर 120 से अबव होगा या 120 से कम होगा? कम होगा ना। ये दोनों चीज़ समझ में आ गई आपको? मैं बस अगेन रिपीट कर रहा हूँ, किसी को समझ नहीं आई तो अंडरस्टैंड कर लें आप। देखिए अगर किसी को एओर्टिक स्टीनोसिस हो या एओर्टिक वेल्व से नीचे माइकार्डियम की हाइपरट्रॉफी हो जाए, इस केस में आपका जो आउटलेट है लेफ्ट वेंट्रिकल का वो नैरो डाउन होगा। तो आपके एओर्टिक स्टीनोसिस में भी आपका आउटलेट नैरो है और हुक्म के अंदर भी आउटलेट नैरो हो गया आपको। दोनों कंडीशन में आपका लेफ्ट वेंट्रिकल कंप्लीटली अपना ब्लड इजेक्ट आउट नहीं कर पाएगा इनटू दी एओर्टा। आपका ब्लड कंप्लीटली वेंट्रिकल से एओर्टा तक नहीं जा पाएगा जितना जाना चाहिए। तो एज अ रिजल्ट एओर्टिक प्रेशर ड्यूरिंग सिस्टली क्या होगा? लेस देन 120। सिस्टली में 120 तक तो ब्लड प्रेशर जाना चाहिए ना। तो इस केस में आपका सिस्टोलिक प्रेशर इन एओर्टा विल बी लेस देन 120। तो मुझे बताइए जब सिस्टली में प्रेशर वहाँ पे लेस देन 120 है, तो ऐसे में जब ये वेल्व क्लोज करेगा तो प्रेशर से क्लोज करेगा या हल्का क्लोज करेगा? देखिए जब वहाँ प्रेशर कम होगा, देखिए इस प्रेशर की वजह से ये आपके वेल्व क्लोज होते हैं। अगर प्रेशर वहाँ 120 होगा तो इस तरह से क्लोज होगा, ये आवाज़ सुनाई देगी। अगर प्रेशर कम होगा तो ऐसे सुनाई देगी, सॉफ्ट सुनाई देगी ना। अगर ऊपर प्रेशर कम है तो कम प्रेशर से वेल्व क्लोज करेंगे तो आवाज़ ऐसे सुनाई देगी। क्या क्या कहेंगे आप? सॉफ्ट। तो मुझे बताइए सॉफ्ट A2 की कॉस्ट क्या लिखेंगे आप? सॉफ्ट A2 की कॉस्ट क्या लिखेंगे? क्या लिखेंगे? एओर्टिक स्टीनोसिस लिख लीजिए आप। एओर्टिक स्टीनोसिस, तो सॉफ्ट A2 की फर्स्ट कॉज है एओर्टिक स्टीनोसिस, ठीक है। और सेकंड कॉज के HOKM हुक्म, एओर्टिक स्टीनोसिस एंड हुक्म, ठीक है। तो हुक्म में भी A2 कंपोनेंट ऑफ S2 सॉफ्ट होगा और एओर्टिक स्टीनोसिस में भी सॉफ्ट होगा। अब थर्ड देखिए, जब ये वेल्व ऐसे एओर्टिक वेल्व ऐसे देखिए नॉब तो ऐसे क्लोज होगा ना, और अगर ये काम हो जाए, ये क्या काम हो रहा है? रिगर्जिटेशन, आवाज ज्यादा होगी कम हुई? तो फिर लिखें थर्ड कॉज एओर्टिक रिगर्जिटेशन। इसका मतलब एओर्टिक स्टीनोसिस और हुक्म हो या एओर्टिक रिगर्जिटेशन, तीनों कंडीशन में A2 कंपोनेंट ऑफ S2 विल बी सॉफ्ट। ये चीज क्लियर हो गया? अब लाउड का गौर से देखिए, अगर यहाँ का प्रेशर 120 से इंक्रीज करके 180 तक चला जाए तो इसको क्या कहेंगे आप? सिस्टोलिक हाइपरटेंशन कहेंगे ना। नॉर्मली आप जानते हैं मैक्सिमम प्रेशर एओर्टा में कितना होता है? 120। अगर इसी को आप इंक्रीज करके 130, 140, 160, 170, 180, 190, 200, 210, 220, 240, 240 तक ले जाए आप, तो अब जब यहाँ प्रेशर ज़्यादा होगा तो आप बताएं, जब प्रेशर यहाँ पे ज़्यादा होगा तो अब इस टाइम ये दोनों अब जो एओर्टिक वेल्व है आराम से क्लोज होंगे या बहुत जोर से? ऐसे आवाज सुनाई देंगे, क्या कहेंगे? लाउड A2। तो बताएं फिर लाउड A2 का कॉस्ट क्या लिखेंगे आप? लाउड A2 की कॉस्ट क्या लिखेंगे आप? सिस्टोलिक, अब लिखेंगे सिस्टेमिक हाइपरटेंशन, सिस्टेमिक हाइपरटेंशन, ठीक है। अगर आपके पास बीपी एपरेटस ना हो, जस्ट प्रीकॉर्डिंग को ऑस्कल्टेट करके देखिए, जानना चाहेंगे इसको सिस्टेमिक हाइपरटेंशन, इसका ब्लड प्रेशर इंक्रीज तो नहीं हुआ हुआ, तो जस्ट स्टेथोस्कोप के आप डायफ्राम आप एओर्टिक एरिया में प्लेस करें, एओर्टिक एरिया से मतलब A1 एरिया में प्लेस करें। अगर वहाँ पे आपको लाउड A2 कंपोनेंट ऑफ S2 सुनाई दे रहा हूँ तो इससे मुराद के पेशेंट इज सफरिंग फ्रॉम सिस्टेमिक हाइपरटेंशन, ठीक है। जस्ट प्रीकॉर्डिंग को ऑस्कल्टेट करके आप कह सकते हैं पेशेंट इज सफरिंग फ्रॉम सिस्टेमिक हाइपरटेंशन बिकॉज ऑफ लाउड A2 कंपोनेंट ऑफ S2, ठीक है। अब इसी तरह हम
P2 कंपोनेंट ऑफ S2 की बात करेंगे। देखिए ये आपके पास क्या पल्मोनिक वेल्व है। अब देखिए अगर पल्मोनिक वेल्व का स्टेनोसिस कॉज कर दे तो बताएं यहाँ से आपका राइट वेंट्रिकल से ब्लड कंप्लीटली आपके पल्मोनिक ट्रंक में जा पाएगा? कम जाएगा ना। जब यहाँ से ब्लड पल्मोनिक ट्रंक में कम जाएगा तो वहाँ पे प्रेशर कम होगा। जब वहाँ प्रेशर कम होगा तो उस कम प्रेशर की वजह से आपके पल्मोनिक वेल्व आराम से क्लोज होंगे। तो क्या होगा? P2 कंपोनेंट ऑफ S2 विल बी सॉफ्ट। और अगर ये काम हो जाए फिर क्या होगा? फिर भी सॉफ्ट। तो लिख लीजिए आप। तो सॉफ्ट P2 की कॉज क्या लिखेंगे आप? पल्मोनिक पल्मोनरी वेल्व स्टेनोसिस एंड रिगर्जिटेशन। तो जब भी एओर्टिक वेल्व या पल्मोनरी वेल्व की स्टेनोसिस या रिगर्जिटेशन हो, दोनों में S2 साउंड क्या होगी? सॉफ्ट हो जाएगी। इसमें A2 कंपोनेंट सॉफ्ट होगा और इस केस में P2 कंपोनेंट सॉफ्ट होगा। जब यहां पे रख के आप देखें, आपको सुनाई दिया आवाज ऐसे लुप लुप लुप। देखिए लुप तो यहाँ ज्यादा सुनाई देनी चाहिए ना, और यहाँ पे आपको लुप ज्यादा सुनाई दे रही है और लुप आपको कम, तो उसको आप सॉफ्ट S2 कहेंगे ना। और कौन सा कंपोनेंट सॉफ्ट होगा? A2। और अगर यहाँ पे भी आपको S2 सॉफ्ट सुनाई दे रही है, उसका मतलब मुराद के P2 कंपोनेंट भी सॉफ्ट है। ठीक है। अब लाउड P2 की कॉस्ट क्या होगी? देखिए अगर नॉर्मली आप जानते हैं कि मिनिमम प्रेशर क्या है? 8, मैक्सिमम क्या 25। कल आपने नोट किया था पल्मोनरी ट्रंक का अगर प्रेशर मोर देन 25 हो तो उसको क्या कहेंगे आप? पल्मोनिक हाइपरटेंशन कहेंगे ना। अगर यहाँ का प्रेशर मोर देन 25 हो तो उसको पल्मोनरी हाइपरटेंशन कहेंगे आप। तो अगर पल्मोनरी ट्रंक का प्रेशर 30, 40, 50, 60 पे चला जाए तो उस केस में जब पल्मोनरी वेल्व क्लोज होगा तो कैसे करेगा? ऐसे क्लोज होगा ना। सो क्या कहेंगे आप? लाउड P2 कंपोनेंट ऑफ S2। तो बताएं इसी कॉज क्या लिखेंगे आप? पल्मोनरी हाइपरटेंशन। ठीक है। अगर आप किसी की प्रीकॉर्डियम ऑस्कल्टेट करें और आपकी जो डायफ्राम है वो कहाँ पे? पल्मोनिक एरिया ऑफ प्रीकॉर्डियम पे, पल्मोनिक ऑस्कल्टेटरी एरिया ऑफ प्रीकॉर्डियम पे अगर आपकी स्टेथोस्कोप हो और यहाँ पे आपको लाउड P2 सुनाई दे तो आपके जहन में क्या है? माइट बी पेशेंट इज सफरिंग फ्रॉम पल्मोनिक हाइपरटेंशन। ये चीज़ क्लियर हो गया आपको? तो ये आपने ये कुछ एब्नॉर्मलिटीज अंडरस्टैंड किया। हम बात करें स्प्लिटिंग ऑफ S2 के हवाले से। आप हेडिंग दीजिए स्प्लिटिंग ऑफ S2। स्प्लिटिंग ऑफ S2। Spreading of S2। देखिए जो स्प्रेडिंग ऑफ S2 की 3 टाइप्स हैं। कैन बी यूजुअल, कैन बी फिक्स्ड, कैन बी रिवर्स्ड। Spreading of S2 can be usual spreading of S2, can be fixed spreading of S2, can be reversed spreading of S2। ठीक है। देखिए यूजुअल स्प्रेडिंग से मुराद क्या? A2 before, P2 during inspiration and disappear during एक्सपायरेशन। ठीक है। जुनेद मार्कस भिजवा दो। ड्यूरिंग एक्सपायरेशन। ठीक है। इसको यूज स्प्रेडिंग कहते हैं। तो जब भी आप रिकॉर्डिंग को आप ऑस्कल्टेट करें उसमें आपको A2 कंपोनेंट पहले ऑस्कल्टेट और P2 कंपोनेंट पहले बाद में ऑस्कल्टेट ड्यूरिंग इंस्पेक्शन और एक्सपायरेशन ये रिवर्स हो जाए, इसको यूज स्प्रेडिंग कहेंगे आप। तो फिक्स स्प्रेडिंग से मुराद क्या है? फिक्स स्प्रेडिंग से मुराद ये लिख लीजिए A2 कंपोनेंट विल बी ऑस्कल्टेटेड बिफोर P2 कंपोनेंट both during inspiration as well as during
एक्सपायरेशन, ठीक है, ड्यूरिंग इंस्पायरेशन एज वेल एज ड्यूरिंग एक्सपायरेशन। तो जब भी आप किसी की रिकॉर्डिंग ऑस्कुलेट करें, आपको A2 कंपोनेंट पहले ऑस्कुलेट हो, P2 बाद में हो, ड्यूरिंग इंस्पायरेशन भी काम हो और ड्यूरिंग एक्सपायरेशन भी यही काम हो। नॉर्मली तो ड्यूरिंग एक्सपायरेशन डिसअपीयर हो जाना चाहिए ना, एंड डिसअपीयर ड्यूरिंग एक्सपायरेशन, तो एक्सपायरेशन में इसको डिसअपीयर हो जाना चाहिए। लेकिन ये काम अगर एक्सपायरेशन में भी कंटिन्यू रहे तो इसको कहेंगे फिक्स रेटिंग। तो फिक्स रेटिंग की कॉस्ट क्या होगी, थोड़ा गौर से देखिए। देखिए ये A2 कंपोनेंट पहले सुनाई क्यों दिया था, P2 बाद में क्यों सुनाई दिया था? क्योंकि आपके लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड कम था। देखिए इसमें ब्लड कितना 120 और यहाँ कितना था 160, तभी ऐसा था ना। देखिए आपने ड्यूरिंग इंस्पायरेशन यही पढ़ा था ना, ड्यूरिंग इंस्पायरेशन वेनस रिटर्न टू द राइट हार्ट विल इंक्रीज एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम विल इंक्रीज फ्रॉम 140 to 160 ml, ये लिखा था आपने कल। फिर आपने ये लिखा ड्यूरिंग इंस्पायरेशन venous return to the left heart will decrease and diastolic volume will decrease up to 120 ml, ये लिखा था कल आपने। और आपने कहा था जब इसमें 120 ml एंडास्टोलिक वॉल्यूम होगा, यहाँ 61 एंडास्टोलिक वॉल्यूम होगा, ये पहले एम्प्टी करे, ये बाद में एम्प्टी करे, ये पहले क्लोज होगा, ये बाद में क्लोज होगा, A2 पहले सुनाई देगा, P2 बाद में सुनाई देगा, इसी को आपने यहाँ पे मेंशन किया। फिर आपने कल पढ़ा कि ड्यूरिंग एक्सपायरेशन क्या होगा, इसका वीनस रिटर्न कम होगा, वीनस रिटर्न कम होकर ये एंड सिस्टोलिक डायस्टोलिक वॉल्यूम कहाँ पे आ जाएगा, इसका 140 पे, ये इंक्रीज करके कहाँ चला जाएगा 140 पे। जब दोनों का वॉल्यूम सेम होगा तो क्या होगा, दोनों वेंट्रिकल साइमल्टेनियसली एम्प्टी करेंगे, दोनों वेल एक ही टाइम पे क्लोज होंगे, तो अब स्प्लिटिंग डिसअपीयर हो जाएगी ड्यूरिंग एक्सपायरेशन। कल यही पढ़ा था ना आपने। अब देखें, अब फिक्स अगर आप करना चाहते हैं इससे मुराद क्या है, यानी कि इंस्पायरेशन हो या एक्सपायरेशन, दोनों कंडीशन में यहाँ का एंडास्टोलिक वॉल्यूम कम होगा और यहाँ का एंडास्टोलिक वॉल्यूम ज्यादा होगा, इंस्पायरेशन के दौरान भी और एक्सपायरेशन के दौरान भी। अब आप सोच के बताएं ऐसे कैसे पॉसिबल, ऐसे कैसे पॉसिबल है जनाब के आपके वहां का एंडास्टोलिक वॉल्यूम इंस्पायरेशन के दौरान भी कम हो और एक्सपायरेशन के दौरान भी कम हो, और यहाँ का एंडास्टोलिक वॉल्यूम इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन दोनों में ज्यादा हो जी, एस इन केस ऑफ ASD। ये एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में आपका ब्लड जो आपके लेफ्ट एट्रिया से राइट एट्रिया में आएगा ना, फिर वो ब्लड ज्यादा यहाँ पे आएगा, वहां पे कम जाएगा। पॉइंट क्लियर हो गया आपको? तो इसका मतलब है फिक्स रेटिंग कब मिलेगी, ड्यूरिंग ASD। तो ASD में क्या होगा, फिक्स रेटिंग मिलेगी आपको, ठीक है। इसके अलावा VSD के अंदर भी ऐसा होता है, VSD में भी ब्लड वहां से यहाँ पे आ जाएगा ना, VSD में भी ब्लड वहां से यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ का एंडास्टोलिक वॉल्यूम बढ़ेगा, वहां कम हो जाएगा, वो पहले एम्प्टी करिए बाद में एम्प्टी करिए, तो लिखें ASD और VSD। तो ASD और VSD में क्या होगा, पेशेंट विल हैव फिक्स्ड स्प्रेडिंग। ये फिक्स्ड स्प्रेडिंग से मुराद क्या, ड्यूरिंग इंस्पायरेशन और ड्यूरिंग एक्सपायरेशन दोनों कंडीशन में A2 कंपोनेंट पहले सुनाई देगा, P2 बाद में सुनाई देगा। उसकी वजह ये वहाँ ब्लड कम है, यहाँ ब्लड ज़्यादा है, वो पहले एम्प्टी करेगी या बाद में एम्प्टी करेगी, वो पहले क्लोज होगा या बाद में क्लोज होगा, इंस्पायरेशन के दौरान भी और एक्सपायरेशन के दौरान भी। पॉइंट क्लियर हो गया आपको? अब रिवर्स स्प्रेडिंग से क्या मुराद है, P2 बिफोर A2। अब जब भी रिकॉर्डिंग को ऑस्कुलेट करेंगे, पहले पल्मोनिक कंपोनेंट ऑस्कुलेट होगा, फिर उसके बाद A2 कंपोनेंट ऑस्कुलेट होगा, ये रिवर्स हो गया ना। देखिए नॉर्मली क्या हो रहा था, पहले A2 और उसके बाद P2। फिक्स में क्या था, उसमें भी A2 पहले P2 बाद में। अब रिवर्स क्या हो रहा है, अब P2 पहले सुनाई देगा और A2 बाद में सुनाई देगा। ऐसे कैसे पॉसिबल है कि P2 पहले सुनाई देगा और A2? इससे मुराद है आपके राइट वेंट्रिकल का ब्लड वॉल्यूम कम हो गया है या आपके लेफ्ट वेंट्रिकल को एम्प्टी करने में टाइम लग रहा है। तो मुझे बताइए लेफ्ट वेंट्रिकल को एम्प्टी करने में टाइम ज़्यादा कब लगेगा? और से देखिए, इन केस ऑफ एओर्टिक स्टेनोसिस एंड हुकम, ये इफ समवन इज सफरिंग फ्रॉम एओर्टिक स्टेनोसिस और हुकम, तो ऐसी कंडीशन में आपका जो लेफ्ट वेंट्रिकल उसको ब्लड इजेक्ट करने में टाइम ज़्यादा लगेगा ना। ये ब्लड अपना इजेक्ट कर लेगा, जितना भी इसके पास ब्लड होगा उसको ब्लड इजेक्ट करने में टाइम इसलिए लग रहा है कि उसका आउटलेट नैरो हो गया, एओर्टिक वेल्व स्टेनोसिस हो गया या हुकम हो गया। एओर्टिक वेल्व स्टेनोसिस और हुकम में लेफ्ट वेंट्रिकल विल टेक मोर टाइम टू एम्प्टी, उसको ब्लड इजेक्ट करने में ज़्यादा टाइम चाहिए, और ये उससे कम टाइम में ब्लड इजेक्ट करके फारिग होगा। ये पहले क्लोज हो जाएगा और बाद में क्लोज होगा, तो रिवर्स हो गया ना। तो इसका मतलब रिवर्स स्प्रेडिंग की कॉस्ट क्या लिखेंगे आप? एओर्टिक वेल्व स्टेनोसिस एंड हुकम लिख लीजिए। तो रिवर्स स्प्रेडिंग की कॉस्ट क्या लिखेंगे आप? एओर्टिक वेल्व स्टेनोसिस, एओर्टिक वेल्व स्टेनोसिस,
प्लस हुक्म, HOKM हुक्म। हुक्म स्टैंड फॉर हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी, ठीक है। ये चीज़ भी क्लियर हो गया आपको। तो आपने S1 और S2 दोनों को अंडरस्टैंड कर लिया। अब हम बात करेंगे S3 और S4 के बारे में। यहाँ तक एक कन्फ्यूजन पूछ सकते हैं आप। अब हम बात करेंगे S3 और फिर उसके बाद हम बात करेंगे S4 के बारे में। अब हेडिंग लीजिए S3 हार्ट सॉन्ग। अच्छा मुझे ये बताएं, कभी आपने प्रीकॉर्डियम ऑस्कल्टेट किया आपने? जी अच्छा, कभी जब आपने प्रीकॉर्डियम ऑस्कल्टेट की तो कभी आपने फील किया कि S1 या S2 है? कभी महसूस हुआ या आपने पिक किया आपने S1 या S2 हार्ट सॉन्ग? मुश्किल है। देखिए मैंने बताया थी, जब भी आपने प्रीकॉर्डियम ऑस्कल्टेट करी तो थंब कौन चाहिए? जो पल्स पैल्पेट होने से पहले सुनाई दे वो S1, और जो बाद में। तो बाज़ दफ़ा S1 और S2 को समझना मुश्किल हो जाता है ना। तो ये बुझा के स्प्रेडिंग को देखें आप, A2 देखें, P2 देखें आप, एब्नॉर्मलिटीज़ को देखें, सॉफ्ट, लाउड, वेरिएबल इंटेंसिटी, मुश्किल हो जाता है ना। तो इसके लिए अपने ईयर्स को ट्यून करना पड़ता है ना। अभी आप जस्ट बात देखिए, ईयर्स ट्यून तभी होते हैं जब आपके बेसिक ज़हन में नॉलेज हो। देखिए आंखों को दिखाई वही देता है जो जिसका नॉलेज हो। कई दफ़ा मैंने आपको प्रैक्टिस करवाया, यहाँ डायग्राम ड्रॉ की होती है, मैं कहता हूँ कुछ और नजर आया, आप कहते हैं सर जितना नजर आई इतना ही बहुत है। फिर मैं आपको दिखाता हूँ इस जगह से देखें तो कुछ और नजर आता है ना आपको, ठीक है। तो चूंकि आपको नजर इसलिए नहीं आ रहा, तो आपके जहन में वो बात नहीं चल रही थी। जब आपको आपके जहन में बात डाल दी जाती है फिर वो सब कुछ उसमें नजर आना शुरू हो जाता है ना। तो देखिए अभी आपको प्रीकॉर्डियम ऑस्कल्टेट करते हुए सब कुछ ऑस्कल्टेट क्यों नहीं होता? उसकी वजह ये कि आपके जहन में कुछ चल ही नहीं रहा होता। भाई आपने स्टेथोस्कोप रखी, किस लिए रखी? क्या ऑस्कल्टेट करना है, क्या फाइंड करना है आपने? जब बेसलाइन नॉलेज में कुछ होगा नहीं तो किसे भी करेंगे आप। बात समझ आ रही है ना आपको? देखिए अगर किसी अच्छे खासे इंजीनियर इंसान को स्टेथोस्कोप पहना के प्रीकॉर्डियम ऑस्कल्टेट हो गई, क्या सुनाई दे रहे हैं? शोर ही सुनाई दे रहा है, आवाज़ें आ रही हैं, ये कहेगा ना। अब वो आवाज़ें, इतनी ज़्यादा आवाज़ें मैंने आपके सामने मेंशन कर दी हैं। अभी तो मर्मर भी की 6 टाइप्स हैं, तो बताइए इन सबको काउंट कीजिए, इसमें 6 मर्मर्स भी ऐड किए, कितनी इतनी ज़्यादा आवाज़ें आ रही हैं प्रीकॉर्डियम से। हर आवाज़ पुकार के कह रही मसला नहीं चाहिए चल रहा है, मुझे आइडेंटिफाई करें, मुझे ट्रीट करें। भाई इस आवाज़ को वही सुनेगा ना जिसके कानों को सुनने की आदत है। तो बताएं कानों को सुनने की आदत कैसे डालें? पहले सोचें समझें, पहले अंडरलाइन उसकी पैथोफिजियोलॉजी को अंडरस्टैंड करें आप, फिर आप प्रैक्टिस करेंगे, इनको सुनने की आदत डालेंगे, फिर इसको आप पिक कर पाएंगे ना। पॉइंट क्लियर हो? इसके लिए क्या करना होगा, जिससे आप कर रहे हैं आप, इसके बाद हाउस जॉब करेंगे, थोड़ा बहुत वहाँ सुनेंगे आप, फिर उसके बाद FCPS पार्ट के एग्जाम पास करेंगे आप, 2 ईयर्स की आप मेडिसिन में रेजिडेंसी करेंगे आप, उसके बाद 3 ईयर्स की कार्डियोलॉजी में जाके आप रेजिडेंसी करेंगे आप। तो वहाँ जाके कुछ ना कुछ आपकी प्रैक्टिस होना शुरू होगी। फिर जैसे जैसे एक्सपीरियंस बढ़ेगा वो वैसे वैसे आपके ईयर्स ज़्यादा ट्यून होना शुरू होंगे, फिर हर तरह की आवाज़ पिक करना शुरू कर देंगे, हर तरह की एबनॉर्मल एंड नॉर्मल साउंड को पिक करना शुरू करेंगे आप। ऐसे ही होगा ना। तो अच्छा फिर आप कहेंगे सर जब इतनी मेहनत का तलब काम है तो ये पढ़ क्यों रहे हैं? फिर आप जेब में क्वेश्चन आता है ना। तो भाई जब इतने 5, 6, 7, 8 साल के बाद जाके हमारे ईयर्स इतने ट्यून होंगे कि हम इनको सुन पाएंगे, तो फिर आज पढ़ने की क्या जरूरत है? मुझे बताएं, एग्जाम के अंदर जब सिनेरियो आएगा तो क्या स्टेथोस्कोप लगाई होगी आपने? वो तो लिखा होगा ना वहाँ पे कि पेशेंट को हमने ऑस्कल्टेट किया, वो तो वहाँ फाइंडिंग लिखी होंगी ना। पेशेंट को ऑस्कल्टेट किया, उसके एओर्टिक एरिया पे जनाब उसकी एओर्टिक A2 कंपोनेंट ऑफ S2 वाज लाउड, तो वो उन्होंने तो बता दिया आपको लाउड है। अब आपने बताना है लाउड से मुराद के सिस्टेमिक हाइपरटेंशन, इतना तो करेंगे ना। बस इतना ही आपसे इस लेवल पर डिमांड किया जाए। इसलिए परेशान मत हूँ कि सर इतनी आवाज़ें हमें बता रहे हैं आप, तो हमारे लिए तो ट्यून नहीं, तो हम सुन तो पाएंगे नहीं। तो इसका मकसद क्या? मकसद सिर्फ इतना से कि जब सिनेरियो में लिखा हो पेशेंट इज हैविंग रिवर्स स्प्लिटिंग, तो आपके से में क्या फौरन आ जाना चाहिए कि इसमें लेफ्ट वेंट्रिकल को एम्प्टी होने में टाइम लग रहा है बिकॉज ऑफ नेयरिंग ऑफ द आउटलेट, बिकॉज ऑफ एओर्टिक वेव स्टेनोसिस, बिकॉज ऑफ हुकम। तो हुकम में और एओर्टिक वेव स्टेनोसिस में आपका रिवर्स स्प्लिटिंग हो जाएगी। आपका पल्मोनी कंपोनेंट पहले सुनाई देगा, एओर्टिक कंपोनेंट बाद में सुनाई देगा। बात समझ आ रही है आपको? ये सब बातें आपके MCQs में लिखी होंगी, फिर उनको आपने प्रोसेसिंग करके आपने कंक्लूजन देना होगा, अपने ऑप्शन भी लिखी होंगी, उनको पिक करना होगा। बात समझ देखिए बहुत आसान काम है ये, कोई मुश्किल काम नहीं है। देखिए सब कुछ उन्होंने सिनेरियो में लिखा होगा, फिर उसकी प्रोसेसिंग करके नीचे ऑप्शन भी दी होंगी कि इनमें से बताएं ऑप्शन क्या बनेगी, आप पिक कर लेंगे इसीलिए। तो वहाँ कोई आपने अपने कानून थोड़ी सुनना आपने, वहाँ तो हर चीज़ दी हुई होगी आपको, ठीक है। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे S3 हार्ट सॉन्ग के बारे में। S3 हार्ट सॉन्ग ये बात बच्चे परेशान होते सर इतना नॉलेज है कैसे याद करेंगे? सर बहुत मुश्किल होती है, टेंशन हो जाती है सर, बात नींद नहीं आती रात को। जी किसी से नींद नहीं आती रात को इतना पढ़ने के बाद। देखिए परेशान ना हो,
ये आपने पढ़ ली ना आज, तो जब एग्जाम में क्वेश्चन आए तो मेरी आवाज़ें डॉक्टर एम की आवाज़ें गूंजेंगी आपके दिमाग में, वो कहेंगे जी पिक करेंगे S1 S2, ये आपकी सिस्टेमिक हाइपरटेंशन, ये आपकी डायस्टोलिक हाइपरटेंशन, ये आपकी पल्मोनिक हाइपरटेंशन है, ये रिवर्स ब्लीडिंग है, ये एओर्टिक स्टेनोसिस केस है, हुक्म केस है। आपकी इकोनॉमी में आवाज़ें खुद क्या आएंगी, ऑप्शन सामने लिखी हुई होंगी, कोई आपने जहन से रिकॉल नहीं करना होगा, हर चीज़ वहाँ मेंशन होगी, ऑप्शन भी वहाँ पे होगी, रिकॉल भी करने की जरूरत नहीं है। जब वहाँ पे ये सब चीज़ें लिखी होंगी तो आपको हमारे तमाम लेक्चर की आवाज़ें सुनाई देंगी, आप इजीली पिक कर लेंगे, आप परेशान मत हो, ठीक है। हाँ, मुश्किल उस टाइम होती है जब आपको कहा जाता है, जब पुराने ज़माने में पाकिस्तान के अंदर जब एग्जाम होते थे, लंबे लंबे शॉर्टेस्ट क्वेश्चन के आंसर लिखने होते थे, शायद अभी भी प्रॉफ्स के अंदर ऐसे ही होता है, ठीक है, प्रॉफ्स के अंदर भी ऐसे ही होता है, तो अभी भी लंबे लंबे शॉर्ट ऐसे क्वेश्चन लिखने पड़ते हैं। जबकि अब जिस लेवल पे आप आ जाए वहाँ तो MCQs हैं, स्टेनरी पूरा दिया होगा, नीचे ऑप्शन भी दी होगी, बस आपने वहाँ से मैच करना होगा। मैचिंग करना कोई मुश्किल काम है, इंतहाई आसान काम है। तो बच्चों को भी मैचिंग करके देखा, ये जी सी लिखा हुआ है, यहाँ पे कार बनी हुई है, यहाँ पे B बना हुआ है, यहाँ बैट बना हुआ है, ठीक है, यहाँ पे D बना हुआ है, यहाँ पे डॉग बना हुआ है, ये बच्चा ऐसे कह रहा है, यहाँ पे ऐसे कह रहा है, यहाँ पे ऐसे कह रहा है, आपने भी तो ये काम करना है, तो आपने इससे ज़्यादा क्या काम करना है आपने, ठीक है। बहुत लाइट कर दिया मैंने आपको, इतना ही लाइट जितना मैंने किया आपको, नहीं है तो आपने हवा बनाया, मेरा इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं है, आपने वो सोच के अपने आप को परेशान किया हुआ है। असल में गेम इतनी सी है, ठीक है ना, बस आपको अल्फाबेट का बताओ, ये सी से मुराद ये सी है, ये कार है, ये D है, वो डॉग है, ये B है, ये बैट है, इतना तो पता होना चाहिए ना, तो बाकी लाइन लगाने में क्या मसला है। चलो जी आगे, मेरे साथ लाइट हो गए हैं बाप, चले आगे। लिटरली ये इतनी गेम है जितनी मैंने करके दिखाई है ना, यही गेम है वहाँ पे। ये जो आप जिस तरह सोच के बैठे होते हैं वो आपके अपनी मसला है, सोचने का अंदाज गलत है ना। आप सोचेंगे पूरा सिनेरियो डॉक्टर अब्बास ने पढ़ाया, पूरा लफ्ज़ बाई लफ्ज़ याद होगा तो मेरा ये सब्जेक्ट तैयार होगा। भाई ऐसे कौन कह रहा है कोई याद करें आप? किसी ने कहा, डॉक्टर अहमद या मैंने कहा कि इसको लफ्ज़ बाई लफ्ज़ याद करना है आपने। हम तो कहते हैं कोर कॉन्सेप्ट लें आप, अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए आपकी, चीज़ों को कैलकुलेट करने आना चाहिए, ठीक है। जब आप अंडरस्टैंड करें, आपके ख्याल में रटे लग याद हो ये चीज़ें। भाई यहाँ खड़े खड़े सेंटेंस मेरे बनते हैं, कभी मैं बस इतना सोच के मैं ये चीज़ें पढ़ा ली, बस मेंटल प्रोसेसिंग कर लेता हूँ कि कैसे कैसे किस टाइप में क्या क्या चीज़ डिलीवर करनी मैंने, डायग्राम ड्रॉ करके वहाँ से चीज़ें कैलकुलेट करके आपके सामने रख देता हूँ। और कौन सा मैं यहाँ पे स्पेशल काम कर रहा हूँ, यही काम आपने करना है, ठीक है। कोई रटे नहीं लगाने आपने, बस कोई मेन कोर कॉन्सेप्ट को ठीक करना है। अगर आपके पास कोर कॉन्सेप्ट नहीं फिर मुश्किल होगी, ठीक है। तो S3R साउंड की बात करते हैं, बताएं S3R साउंड के बारे में क्या जानते हैं। लो पिच साउंड